दोस्तों, आज इसके बेटे का जन्मदिन है तो इसके बेटे ने इससे एक खिलौने वाला ट्रेन मांगा है। ये बंदा बहुत ही ज्यादा गरीब होता है और वह सोचता है कि मैं ट्रेन कहाँ से खरीद कर लाऊं, मेरे पास तो इतना पैसा भी नहीं है। आज तक उसके बेटे ने उससे कुछ नहीं मांगा था तो वह बंदा तुरंत अपनी दुकान पर आता है और लकड़ी से ही ट्रेन बनाने में लग जाता है। वह बहुत ही ज्यादा मेहनत कर रहा है। तो आपको क्या लगता है वो ट्रेन बना पाएगा या नहीं? उसे देखने से पहले अगर आप इंडिया से हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में आई लव इंडिया भी लिख दीजिए। और दोस्तों, फिर इसमें कमाल का लकड़ी वाला ट्रेन बना दिया। उसे देखकर उसका बच्चा बहुत ही ज्यादा खुश हुआ।